हमारी गाड़ी का ये कावल जो है पूरी तरीके से पूरी हड्डियाँ टूट गए हैं, तो इसके लिए हम जुगाड़ से सेटिंग करेंगे, थोड़ा बहुत सही हो जाएगा। अब इसका ये जो चैन की पट्टी और चैना जो दो पेंच है उससे अब ये कस के तुमको दिखाएंगे, ये जो है सब सही हो जाएगा। अब इस तरीके से पेंच लगाने के बाद ये खबराना सही हो जाएगा, जो टूटा था इसीलिए ये चैना पेंच की मदद से सही कर दिया है। इसी तरीके से फाइबर जब टूट जाती है तो सही करने के लिए ये चैना पेंच और चैन की पत्ती से सही हो जाएगा। देखो अब इस तरीके से खड़बड़ाना ख़त्म हो गया और ये सांप जो रहे